घे डिक्की लावून द्या आता. लाव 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 लागला लागला. अरे गाडी गाडी गाडी. सो हेलो एवरीवन, आज व्लॉग की शुरुआत थोड़ा अलग हो रही है क्योंकि आज मैं एक प्रोडक्ट आपको दिखाना चाहता हूँ. ये अपना डिजिटेक का बाइक जो मेरे एक खास दोस्त है यश कसारी उसने दिया है, ताकि अपना जो यूट्यूब का भी चल रहा था वीडियोस, उसमें काफ़ी बार ऐसा हो रहा था कि विंड नॉइज़ काफ़ी आ रहा था जब भी मैं बाहर जा रहा था और बाकी सारे नॉइज़ आ रहे थे. अभी भी आप देखते हो कि फैन वगैरह चल रहा है तो उसका भी नॉइज़ आ रहा होगा या फिर बाहर का भी कुछ ना कुछ नॉइज़ आ रहा होगा. तो ताकि वो रिड्यूस हो सके इसलिए भाई ने नॉइज़ हमें गिफ्ट किया है. तो चलिए अभी इसका टेस्टिंग ऊपर देखें. अभी तो जो वीडियो चल रहा है वो विदाउट माइक ही चल रहा है. अभी मैं माइक कनेक्ट करके फिर से एक बार दिखाता हूँ. ये माइक के साथ आ जाता है एक रिसीवर, अपना रिसीवर है और दो माइक आते हैं, दोनों ट्रांसमीटर है. अभी इसमें से अभी अपन एक लगा के देखते हैं. और ये अपना जो है ट्रांसमीटर. तो हाँ, मैंने अभी रिसीवर लगा दिया है और ये ट्रांसमीटर है जो अपना माइक. अभी आप जो भी आवाज़ सुन रहे हैं वो सारा इसी से रिकॉर्ड हो रहा है. तो या अभी अगले बार से जो भी अपना रहेगा वीडियोस उन सभी में यही माइक यूज़ होगा. ये डिजिटेक का माइक है. मोस्टली इसे मैं ऐसे लटका के वगैरह या फिर कैसे भी यूज़ कर सकता हूँ. इसके साथ ये और एक ट्रांसमीटर आता है, मतलब दो माइक है. मतलब अगर मेरा दोस्त कहीं और दूसरे गाड़ी पे भी है तो अभी हम दोनों, मतलब आने वाले अभी काफ़ी सारे वीडियोस में आप देखोगे कुछ ट्रिप्स का वगैरह रहेगा हमारा प्लान, तो उसमें भी यही माइक यूज़ होगा जो हम अलग अलग गाड़ियों पे यूज़ करेंगे और मोस्टली साउंड भी इसी से रिकॉर्ड होगा. तो यार अभी ये काफ़ी सही काम हुआ है अपने इसके लिए, यूट्यूब के लिए. तो अभी इसी को यूज़ करेंगे. घर पे आऊँ और दड़न लेने ना जाऊँ ऐसा कभी हो ही नहीं सकता. तो अभी जा रहा हूँ दड़न लेने के लिए चक्की में. देखो चलिए अभी ये काम करके भी आना पड़ेगा. तो अभी चक्की में तो दड़न रख दिया है. अभी 10-15 मिनट बाद फिर से लेने के लिए जाना पड़ेगा. चलो अच्छी बात है, देखते हैं अभी. तो अभी तो हमारा प्लान बना था दोस्तों के साथ बाहर जाने का, लेकिन अभी बारिश आ चुकी है तो पता नहीं अभी जा पाएंगे कि भी नहीं. देखते हैं. ये भी देखो पूरा अभी बारिश वाला हो चुका है मौसम, जोर से बारिश आ रही है तो पता नहीं. और ये भी खराब हो गया आकाश दीवा बारिश के कारण. तो अभी इतने बारिश में भी मैं जा रहा हूँ दोस्तों के साथ खाना खाने. एक्चुअली ये हमारे 10th वाले विवेकानंद विद्यालय के दोस्त हैं. तो या दिवाली पे सभी मिलते हैं तो अभी मोस्टली उनके साथ जाऊंगा खाना खाने. थोड़ा बारिश है लेकिन ठीक है, इतना तो चलता है यार दोस्तों के लिए, कोई बात. दूधे वड़ा पावाला सरक जागा कर. अबे जागा नाही मला व्हिडिओ बीट कर लागणार आहे का मोठा. अबे दिवार राहिला ना. शिवायला पाहिजे ना बे. बसू दे डिक्की दुसऱ्या एखाद्या मांडीवर बसा. माय मांडीवर बसा. थांब तुझ्या मांडीवर मी येतो. याच्या मांडीवर पहिले उठा बरोबर बसला. थांब संध्या दोघं उंच. सगळा तो तुझ्या अबे तो शीट तो समोर घे. दॅट्स हाऊ वी फिट इन. टोटल बसले 1 2 3 4 5 मी एक 7 टोटल 7 लोग बैठे एक ही कार में. 4 सीटर में 7 लोग.
मी झालं आपणच पाहत आहोत समोर तिघ वराली विसरलो. ड्रायव्हर राहिला होता. 8 मोठे भाई. पाय वहिले तो 15 जण आहे गाडी. जाऊ दे ना. पुढे जर्मनीमध्ये गाडी घेऊन गेले. जर्मनी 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 गावाची वाईट निघाला जर्मनी. अबे तसा नाही पोट्टा चांगला आहे. हा लॉक मध्ये 3 चेअर मारून घ्यायच्यात. तू पैसे पहिले घेत जा. हे आमचे दुसरे भाऊ घे डिक्की लावून द्या आता. भाई लाव लाव लागला लागला. अरे गाडी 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 बसणार आता. बसला डिक्कीत बसला बसला बसला. अरे पण बाहेर राहिली त्याची. ठेवली ठेवली का? ठेवली ठेवली. चंद्र येते माग बाई. मी दिसू राहिलो का? हो सब दिसू राहिले. माग काय आहे ना रे तुझ्या. फक्त माझ्या पहिले तोच बसलाय. क्रिस्टा नगर इनोवा क्रिस्टा. मग